देख लीजिए छींक छींक के मेरी नाक की क्या हालत है। चलिए, हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? होप बहुत अच्छे होंगे, घर पे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज का वीडियो जो है रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रही है, जब से मैंने इस चैलेंज किया एक बार, तो उसी समय से आ रहा है कि आप इसका पार्ट 2 करिए। तो मुझे नहीं मन कर रहा था, क्योंकि मुझे इसमें कुछ अजीब सा लगता है कि क्या, वैसे भी मुझे छींक नहीं आती है, और सर्दी होती तो भी मुझे इतनी छींक नहीं आती है जितने सभी को, आम लोगों को आती है। तो मुझे इतनी छींक आती नहीं है, तो मुझे छींक आएगी नहीं तो मैं क्या चैलेंज करूँ। चलिए, इसको एक चैलेंज की तरह ही एक्सेप्ट करते हैं, और इस रिक्वेस्टेड वीडियो को हम पूरा करते हैं, आपके रिक्वेस्ट को। और इसमें एक रिक्वेस्ट आती है नोज़ ब्लोइंग इन वॉश बेसिन, तो वो नहीं हो सकता है। बेसिन ही नहीं मेरे पास, तो कहाँ से आपको दिखाऊंगी। खैर, बेसिन का ये जोक सा पार्ट था, बेसिन नहीं है। लेकिन वो जिस चीज़ से मुझे गंदा लगता है, घिन लगता है, मैं देखना नहीं चाहती हूँ, मैं दिखा कैसे सकती हूँ। तो वो नाक साफ़ करने वाला मैं नहीं कर सकती हूँ, और उसके लिए सॉरी है। मुझसे वो नहीं होगा। स्नीजिंग चैलेंज है, तो मैं स्नीज का कोशिश करूँगी, स्नीज आने का, छींक आने की कोशिश करूँगी, छींक लाने की। तो सबसे पहले इसके लिए टिश्यू पेपर तो ज़रूरी, अगर आ गया तो छींक आ गई तो। और लिया है मैंने, ये देखिए, ये है लाल मिर्च पाउडर, और ये है काली मिर्च पाउडर, जो मैं हमेशा लेती हूँ। और ऐड किया है, जो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप इसमें ग्रास से करिए, घास से करिए, तो मुझे घास नहीं मिला है। तो मैंने ये डंठल जो है वो डंठल लिया है, ये फूल का डंठल है, उसे मैंने साफ़ कर दिया, बहुत अच्छे से क्लीन किया है, और इसको फिर लिया है। तो बच्चे इस चीज़ को ना करें प्लीज़। इसे छींक नहीं आएगी, नाक के अंदर चला जाएगा तो पूरा नाक में बहुत तेज़ की जलन होने लगेगी। तो ये सब बच्चे नहीं करें, बिल्कुल, बच्चे क्या बड़े भी नहीं करें। तो मैं भी करूँगी तो दूर से ही करूँगी, तो अपना ख्याल भी रखना ज़रूरी होता है। तो चलिए, चैलेंज एक्सेप्ट करती हूँ मैं, और कोशिश करते हैं कि छींक आती है कि नहीं। चलिए, और मैं अभी से सबको, सबसे निवेदन करती हूँ, रिक्वेस्ट कर रही हूँ। मैंने आपका रिक्वेस्ट पूरा किया अभी स्नीज का, तो प्लीज़ आप भी मेरे रिक्वेस्ट को, हम लोग के रिक्वेस्ट को पूरा करिएगा। तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करना हो तो कर दीजिएगा। और लेकिन सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट करिएगा ज़रूर प्लीज़। लाइक का हम लोग को इंतज़ार रहता है। तो चलिए, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं स्नीजिंग चैलेंज में मुझे स्नीज छींक आती है कि नहीं। तो मैं तो मुझे यही चीज़ होता है, मुझे खांसी आती है, छींक नहीं आती है। वो मैंने यहाँ सामने रख रखा है, तो मुझे खांसी आ रही है, उससे छींक नहीं आती है। तो चलिए देख लेते हैं कि स्नीज होती है कि नहीं होती है। तो सबसे पहले मैं लूँगी काली मिर्च, लाल मिर्च ले लूँ, लाल मिर्च लेती हूँ। तो मोस्ट डेयरिंग है ये। तो ये देखिए लाल मिर्च है, बिछावन पर गिर जाएगा तो हालत ख़राब हो जाएगी। तो ये लाल मिर्च है, और इसमें मैं थोड़ा सा स्मेल करके देखती हूँ। आप लोग नहीं करिएगा, बच्चे बिल्कुल नहीं करेंगे, तो बहुत नाक में जलन हो जाएगी, फिर आप परेशानी में पड़ जाओगे। तो चलिए देखती हूँ। गॉड ब्लेस मी। इतने ही से यहाँ पर जलन होने लगती है। कोई छींक नहीं आ रही। तो ये हो गया है फेल, मैं नहीं हुई हूँ फेल, ये हो गया है फेल, जिसने नहीं आ रही है। अभी ले लेते हैं थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। चलिए इसे देख लेते हैं कि छींक आती है कि नहीं। आएगी नहीं,
मुझे छींक नहीं आती है जल्दी, और इन सब चीज़ों तो बिल्कुल नहीं आएगी। मुझे धूल से छींक आती है, धूल कहाँ से लाऊं। तो ये दोनों हो गए हैं फेल, न मिर्च से और न काली मिर्च से। तो अभी मैं दोनों को देख लेती हूँ। देखिए इसमें दोनों है, दोनों को देख लेते हैं। काली मिर्च से थोड़ी बहुत छींक आ जाती है। तो एक छींक मुझे आई है इस काली मिर्च से। तो मैं एक बार और ट्राई करती हूँ इससे। क्या क्या करना पड़ता है हम लोग को, देखिए। तो एक छींक आ गई है मुझे काली मिर्च से आई, लाल मिर्च से नहीं आई। और अभी देख लेते हैं इनका। तो इससे देखते हैं, छींक छींक सी आ रही है दोनों तरफ। देखती हूँ। तो ये तो आप लोग का कमाल कर गया, ये तो कमाल कर गया। इससे मुझे छींक आ रही है। तो मैं ज़्यादा ट्राई नहीं करूँगी, ज़्यादा छींक नहीं लाना है मुझे। देखते हैं अब ये इससे। तो एक जो ये बहुत मुलायम सा था, इससे मैंने कर लिया, ये डंठल से। तो मुझे डर लग रहा है, देखिए टूट गया, ये बिल्कुल टूट गया। तो ये देखिए इसका बन गया चूड़ा। तो इसे मैं अलग रखती हूँ, और फिर मैं इसे यूज़ नहीं करने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। डोंट ट्राई दिस एट योर होम। घर में आप लोग कोई मत करिएगा। जिनको स्नीज की प्रॉब्लम हो तो छींकते छींकते परेशान हो जाएंगे। तो आई थिंक दो छींक आई है मुझे, 2 या 3 छींक। और इससे बिल्कुल छींक नहीं आ रही है।
तो इससे ज़्यादा छींक मुझे नहीं आएगी। और मुझे छींक आ रही तो मुझे बड़ा अच्छा सा लग रहा है। अभी एक बार और देखती हूँ मैं काली मिर्च से, ये देखिए। तो छींक तो नहीं, नाक सर्दी जरूर कर दिया आप लोगों ने। एक ट्राई और ले रही हूँ मैं ये इससे। तो ये टिश्यू पेपर है और इसका मैंने कर दिया है पतला सा, इस तरह से देखती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरी स्नीजिंग चैलेंज जो है ना वो कंप्लीट हुई और आखिरकार मैंने मुझे दो छींक शायद आई है, मैंने गिना नहीं, शायद 2 से 3 छींक कुछ आई है, लेकिन 2 छींक आई है शायद। तो मेरा ये चैलेंज जो है वो कंप्लीट हो गया और आपका रिक्वेस्ट भी पूरा हो गया। और बाकी जो रिक्वेस्ट है वो वॉश बेसिन में आपको नाक को साफ करके वहाँ ठीक ये करना, वो मैं नहीं करने वाली हूँ और वो मुझसे नहीं होगा। सबसे सब कुछ नहीं होता तो वो मुझसे नहीं होगा। मुझे खुद ही घिन लगता है तो मैं क्या कर दिखाऊंगी, तो वो तो नहीं होगा, उसके लिए सॉरी है। बाकी जो रिक्वेस्ट थी कि स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2 करिए, तो वो मैंने कर लिया है। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पे, रखिएगा अपना पूरा ख्याल। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, ओम साई राम, सबका भला करेंगे। एंड होली की तैयारी हो रही है ना, होली तो आने वाली है अब तो कुछ दिन में, और एग्ज़ाम्स भी चलने वाले हैं। तो थोड़े दिन में और कुछ बच्चों के एग्ज़ाम्स चल रहे होंगे। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक सारे बच्चों के एग्ज़ाम के लिए। और चलिए बाय, टेक केयर, ओम साई राम, सबका भला करेंगे। प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल ओम साई राम सौम्या। सो बाय, टेक केयर। अब मत कहना स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 3 करने के लिए, छींक लिया मैंने, अब नहीं बोलना। तो बाय एंड टेक केयर।